कोहाट में भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी है। जिला और अक्सई से आने वाली यकबस्ता हवाओं के बायस सर्दी बढ़ चुकी है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे सैयद अलीम हैदर से। अलीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर कोहाट के मौसम की बात की जाए तो आज सुबह ही से हल्की हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से मौसम इंतहाई सर्द हो चुका है और करीबी पहाड़ियों से यकबस्ता हवाओं का सिलसिला भी जारी है। साथ ही साथ जो आवाम है उन्होंने गर्म मलबूसात पहनना शुरू कर दिए। मौसम बहुत ठंडा मौसम है। अगर हम मौसम के दर्जे हरारत की बात करें तो कोहाट का कम से कम दर्जे हरारत जो है वो 13 सेंटीग्रेड है और ज्यादा से ज्यादा जो है वो 17 सेंटीग्रेड है। इसके साथ साथ जो हवा में नमी का तनासुब है वो 54% और हवा की रफ्तार 3 किलोमीटर फी घंटा है। जी।